मित्रों, आप सभी को नमस्कार। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कॉमन कोल्ड, सर्दी जुकाम खांसी बुखार के बारे में। क्योंकि ठंड का मौसम शुरू हो गया है और अब ठंडी हवा लगने के कारण कॉमनली देखा जाएगा सभी लोग सर्दी जुकाम खांसी बुखार से परेशान होंगे। यदि घर में बच्चे हैं तो उनको बार बार सर्दी होगी क्योंकि ठंडी हवा लगने से, और बच्चे नंगे पैर फर्श पे दौड़ते हैं, चलते हैं, जिससे उन्हें सर्दी बार बार होती है। यदि शुरू में दवा आप नहीं लेते हैं तो आपको सर्दी के बाद खांसी होती है, खांसी के बाद सीने में कफ जमा होता है, जकड़न हो जाती है, फिर आपको ज़्यादा परेशानी बढ़ जाती है, फिर आपको भाप लेना पड़ता है। तो जो दवा हम आपको बताएंगे, यदि सर्दी के शुरू होते ही इस दवा को आप ले लेते हैं तो आपका सर्दी जुकाम बुखार पहले ही दिन ठीक हो जाएगा और आप सभी समस्याओं से बच जाएंगे। तो जो लोग नए हैं, पहली बार वीडियो को देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन भी दबा देंगे ताकि प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके और वीडियो को देखकर तुरंत उसका लाभ ले सकें। तो मित्रों, अब जान लीजिए आपको कौन सी दवा लेनी है। जब सर्दी शुरू होती है, पहले ही दिन जब सर्दी शुरू होती है, नाक से पानी आने लगता है, छींक आती है, नाक से यदि पानी नहीं भी आता है तो भी पहली स्थिति में होम्योपैथ की सबसे पहले चलने वाली दवा होती है एकोनाइट 30 पावर में। ये सर्दी के शुरू होते ही यदि ये दवा आप देते हैं तो आपको तुरंत लाभ हो जाएगा। गले में दर्द, खांसी, ये सब रहेगा, ये दवा हटा देगी। इसके साथ आपको दूसरी दवा लेनी है यूपेटोरियम पर्फ 30 पावर में। इसमें भी नाक से पानी आता है, छींक आती है, मांसपेशियों में दर्द होता है, बदन में दर्द रहे, बुखार रहे, तो ये दवा बहुत अच्छी काम करती है। तो आपको ये दोनों दवा लेनी है, एकोनाइट 30 पावर, यूपेटोरियम पर्फ 30 पावर में। और तीसरी दवा आपको लेनी है बायोकेमिक की फेरम फास 6X। ये बहुत अच्छी काम करती है फीवर के लिए। यदि आपको सर्दी जुकाम के साथ फीवर है तो ये बहुत जल्दी तुरंत फीवर को उतार देती है। तो ये 3 दवा आपको लेनी है। अब ध्यान दीजिएगा, सर्दी जुकाम बुखार के साथ यदि आपको खांसी है तो आपको साथ में खांसी की एक दवा चलानी होगी। यदि खांसी आपकी सूखी है तो आपको लेनी है जस्टिसिया 30 पावर में। 4 गोली 4 बार ये दवा आपको चलानी है। या तो आप गोली में ले सकते हैं या डायरेक्ट जुबान पे 4 बूंद डाल के ले सकते हैं 4 बार। अब ध्यान दीजिएगा, यदि खांसी में कफ है, बलगम निकलता है और सीने में खड़खड़ाहट है, जकड़न है, तब आपको लेनी पड़ेगी एंटिमटार्ट दवा। कफ यदि सीने में बना है तो उसको निकाल देता है, कफ बनने नहीं देता है, बहुत कारगर दवा है। तो यदि आपको सूखी खांसी आती है तो आपको जस्टिसिया 30 लेनी है, और यदि आपको खड़खड़ाहट है, बलगम बनता है, तब आपको एंटिमटार्ट लेना है। तो आपने जान लिया ये 4 मुख्य दवा। पहली दवा थी एकोनाइट, दूसरी यूपेटोरियम पर्फ, तीसरी दवा थी फेरम फास 6X, चौथी दवा आपको लेनी थी एक खांसी की, सूखी खांसी है तो जस्टिसिया, और कफ वाली खांसी है तो एंटिमटार्ट। तो आपने जान लिया कॉमन कोल्ड, सर्दी जुकाम खांसी बुखार की सबसे बेस्ट होम्योपैथिक की दवा। तो इसका प्रयोग करें, इसका लाभ लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोग इसका लाभ ले सकें। तो मित्रों, अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।